गाइस आप देख रहे हैं आज स्टूडियो और मैं हूँ वसीम। तो हमारे पास है आज टी पॉइंट वी एस टी 59.031। ये हमारे पास कार्ड है एक एलईडी का, जो कि जिसके अंदर साउंड प्रॉब्लम है और इसका जो है साउंड वर्क नहीं कर रहा, आवाज़ नहीं आ रही स्पीकरों के अंदर। ठीक है, तो मेरे पास ये रिपेयर होने के लिए आई थी, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ कि इसका क्या मसला होता है, कैसे ठीक किया जाता है और ये मसले कहाँ कहाँ से पैदा होते हैं। तो आज इस वीडियो में सारा कंप्लीट बताएंगे और कैसे ठीक करना है वही बताएंगे। अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो आपको दोबारा इस मसले में कभी मसला नहीं दरपेश होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले आपको बताते चलूँ कि ये हमारी जो मेन आईसी होता है इसका, ठीक है, यहाँ पर करंट आने के बाद ये यहाँ पर इस जगह पर 12 वोल्ट हमें करंट मिलना चाहिए। सबसे पहले आपने ये चेक करना है करंट 12 वोल्ट यहाँ पर आ रहा है या नहीं आ रहा। ठीक है, अगर ये यहाँ पर 12 वोल्ट करंट ओके है, या बाज़ औक़ात यहाँ पर 5 वोल्ट करंट आता है, 5 वोल्ट पर भी ये वर्क करता है, लेकिन 12 वोल्ट होना ज़रूरी होता है। ठीक है, अगर 5 वोल्ट से कम करंट हो तो ये आवाज़ नहीं देगा बिल्कुल भी। ठीक है, तो आपने क्या करना है, यहाँ से कहीं से भी 12 वोल्ट का जंपर उठाकर इस डायोड के ऊपर दे देना। ठीक है, अच्छा यहाँ पर आपने जंपर दे दिया, यहाँ पर करंट ओके हो गया, लेकिन इस आईसी तक करंट नहीं पहुँच रहा, तो फिर आपने क्या करना है, सबसे पहले इस कैपेसिटर को चेक करना है। ये भी 12 वोल्ट को क्या कहते हैं, उसको फ़िल्टर करता है। ठीक है, यहाँ पर चेक करना है इसमें 12 वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा। ठीक है, उसके बाद आपने इस आईसी के अंदर चेक करना है। सबसे पहले आईसी के अंदर आप कैसे चेक करेंगे, जब आपको पता ही नहीं होगा कि कौन सी पिन पर करंट आना चाहिए और कौन सी पर नहीं आना चाहिए। जब ये ख़राब होता है तो किसी पिन पर या तो करंट नहीं होता या सभी पिन पर करंट आ जाता है। ठीक है, तो इस वजह से आपको सबसे पहले इस आईसी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो आईसी के बारे में इसके पॉइंट जो होते हैं इनका पता होना चाहिए कि ये कौन कौन सी पिन क्या क्या काम करती है। जब आपको इनका पता होगा तो फिर आपको इसका ट्रेस करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो मैं आइए आपको ड्रा कर कर फिर बताता हूँ कि आईसी को कैसे ट्रेस किया जाता है। ठीक है, आइए गाइस। तो गाइस मैंने ये इसका स्केच, इस आईसी का स्केच मैंने यहाँ पर उतार लिया है। ठीक है, तो उस पिक्चर के अंदर जो है यहाँ पर इस तरफ एक एरो का निशान दिया गया है वाइट कलर में। ठीक है, ये निशान जहाँ पर भी होगा गाइस वो इस आईसी की पिन नंबर 1 होगी। ठीक है, उसके बाद 2 होगी, उसके बाद 3 होगी, उसके बाद 4 होगी, उसके बाद 5 होगी, उसके बाद 6 होगी, फिर 7, फिर 8 और फिर 9। टोटल ये एक साइड पर 9 पिनें होती हैं। ठीक है, आईसी के 9 और 9 कितनी होगी, 18। ये पिन नंबर इसके साथ वाली 18 पिन होगी। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर पिन नंबर 10। अब देखें, सबसे पहली बात देखने की ये है कि करंट इन कहाँ से होता है, आउट कहाँ से होता है, इसको इन कहाँ से दिया जाता है और आउटपुट स्पीकर का कहाँ से लिया जाता है। सबसे पहले जो इसके 18, ये 10 से लेकर 18 नंबर पिन तक आप इनको बिल्कुल भी भूल जाएं। ठीक है, क्योंकि ये सब की सब क्या है, ग्राउंड है। ये सब क्या है, ये सब पिनें 10 से 18 तक ये पिनें ग्राउंड हैं, और यहाँ पर जो 5 नंबर पिन है वो भी ग्राउंड में शुमार की जाती है। ठीक है, ये टोटल पिनें ये ग्राउंड होगी, इन पिनों को आपने चेक नहीं करना। उसके बाद पिन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। पिन नंबर 1 जो है हमारा है इनपुट। यहाँ पर क्या होता है, चैनल 1 के लिए इन होता है। ठीक है, और पिन नंबर जो है 9 है, ये भी हमारी आ गई इनपुट। ये राइट चैनल के लिए और ये लेफ़्ट चैनल के लिए। अब आपको इतना पता लग गया कि यहाँ पर इन कहाँ से होता है। इसके अंदर जो इनपुट सप्लाई आती है वो यहाँ पर, जहाँ जो हमें ऑक्स केबल का इनपुट दिया जाता है वो यहाँ से दिया जाता है। उसके बाद पिन नंबर 2 और पिन नंबर 3 आपने इनको नहीं छेड़ना। ठीक है, उसके बाद पिन नंबर जो 4 है ये हमारी स्पीकर की है आउटपुट। पिन नंबर 5 हमारी ग्राउंड आ गई है, और पिन नंबर जो 6 है यहाँ से हमें आउटपुट मिलेगा स्पीकर का। ठीक है, तो ये दोनों वायर आ गए एसपी, और ये भी आ गए एसपी। सॉरी गाइस, मैंने एक हाथ में मोबाइल पकड़ा और दूसरे हाथ में मैं वीडियो बना रहा हूँ। अगर कोई परेशानी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो उसके बाद ये दोनों पिन आउटपुट आ गई 4, और पिन नंबर 6 दोनों पिन आउटपुट आ गई, और 9 और 1 नंबर पिन। समझने के लिए आसानी आपको समझ आ रही होगी शायद। 1 और 9 पिन 1
और +9 पिन, ये हमारी इनपुट के लिए आ गई। ठीक है, उसके बाद 4 + 6 ये हमारे आ गई स्पीकर के लिए। ठीक है, और उसके बाद हमारी पिन नंबर बचती हैं 2, 3 और 7, 8। ठीक है, क्या हो गया इसको, अब पिन बचती है हमारी 7 और 8। अभी 7 और 8 नंबर पिन जो है, ये 7 नंबर पिन है हमारी प्लस के लिए। यहाँ पर हमें 12 वोल्ट प्लस इन करेंगे। ठीक है, अगर यहाँ पर किसी वजह से कोई मसला आ जाता है तो इन दोनों पिनों को शॉर्ट कर दिया जाता है, आपस में मिला दिया जाता है, जिसकी वजह से दोनों पर एक ही पॉइंट, एक ही करंट नज़र आता है। ठीक है, 12 वोल्ट दोनों चालू हो जाता है और ये हमारा स्पीकर वर्क करने लग जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। तो यही पॉइंट मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। इस आईसी के ऊपर आ जाते हैं। तो ये जो हमारा आईसी है सेम इसी कंडीशन में हमारा वर्क करता है। ठीक है, आप देख सकते हैं इसकी जो 10 से लेकर 18 पिन तक हैं वो सारी ग्राउंड है, और बाकी 1 और 9 पिन इनपुट के लिए हैं, 4 और 6 इसकी आउटपुट के लिए हैं। उसके बाद 7 और 8, 7 नंबर पिन पर इनपुट दिया गया है इसके कैपेसिटर के ज़रिए से। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी, और अगर कहीं से भी समझ में ना आई हो तो आप मज़ीद मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।